नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरी इस वीडियो में। और हम करने वाले हैं पीसी 200 TG एंड स्पोर्ट का कैबिनेट बिल्ड करते हैं इसको। अब देखिएगा, मैं बताऊंगा मदरबोर्ड, प्रोसेसर, रैम। सबसे पहले पावर सप्लाई डालेंगे इसमें। और ये 200 TG मैंने 2500 रुपये का लिया था ऑनलाइन, और सेल चल रहा था। और ये कोर्सर की पावर सप्लाई लगाएंगे इसमें, CV 550 वाट कोर्सर पावर सप्लाई। और ये ऑफलाइन मार्केट से 4000 रुपये की थी मैंने। लगाते हैं इसको पावर सप्लाई को। सप्लाई में और इसकी वायरिंग करेंगे पावर सप्लाई में। और ये 240 GB SSD मैंने पहले लगा दी थी, ये 2400 रुपये की मैंने दी थी 240 GB SSD। करते हैं इसकी वायरिंग। दोस्तों अब इसकी आई शील्ड लगाते हैं। मेरी आई शील्ड लगाएंगे अब। आसूस का B550 M Pro 4 मदरबोर्ड। इसकी पिन है सॉकेट्स 3.0। और ये ऑडियो के लिए, ये वाईफाई ब्लूटूथ के लिए, ये HDMI, ये M.2 का है पूरा, ये अल्ट्रा M.2 का है। ये 4 SATA पोर्ट्स हैं। ये 2 ही पोर्ट्स हैं SATA के, टोटल 6 है। इसमें पीछे चैन पोर्ट लगता है। ये मदरबोर्ड 8 GB लगा दिए मैंने, तैयार कर दिया था पहले ही। इसमें प्रोसेसर लगा है i3 10105F, ये हीट सिंक है। तो ये CPU 8 पिन कनेक्टर, ये 24 पिन ATX है। तो ऑफ करते हैं, लगा तो चलो। ये खोल लो, वाईफाई के लिए ब्लूटूथ और वाईफाई दोनों ये खोलने पड़ेंगे। आई शील्ड भी बाहर लगेगा। आई शील्ड भी बाहर लगेगा।
करते हैं। चलिए इसको फिट और इसकी ये लगाते हैं, उसमें दो टिप्स देते हैं नट्स उसको। डालते घर पे कट NFI पुराना है ये मेरा घर पे कट पीछे चैन फॉर्मेट लगाएंगे इसको पीछे चैन फॉर्मेट इसका नट लगाते हैं
ये कुछ टाई है बांधने के लिए और कुछ वायर।
नहीं
और ऊपर